हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एग्जाम पे। मैं संजय आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं आरआरबी एनटीपीसी की भर्ती के बारे में। और इस वीडियो में हम जानेंगे कि कौन सी पोस्ट के लिए आपकी टाइपिंग ज़रूरी है, कहाँ पर आपको पोस्टिंग होने वाली है, साथ ही में आपको जो सैलरी मिलती है उसकी सैलरी स्लिप के साथ मैं आपको यहाँ पर प्रूफ दिखाने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं क्या ज़रूरी इंपॉर्टेंट जो है न्यूज़ आपके लिए मैं लेकर के आया हूँ। तो देखिए, सबसे पहले मैं बात करूँ 12th लेवल वैकेंसी में कौन सी पोस्ट पे आपको टाइपिंग की ज़रूरत है, तो वो यहाँ पे दी गई है कि देखिए, अकाउंटेंट क्लर्क कम टाइपिस्ट की जो जॉब है आपकी, अकाउंटेंट क्लर्क कम टाइपिस्ट की जो जॉब है उसके लिए आपकी जो है टाइपिंग अनिवार्य है। और दूसरा आपका जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं और इससे पहले हम बात कर लेते हैं कि इनकी जो इनिशियली आपको जो सैलरी मिलने वाली है 19,900 रुपये और 19,900 रुपये दोनों ही पदों के लिए। ठीक है, और इसके लिए एज क्राइटेरिया 18 से 33 ईयर और दोनों में 18 से 33 ईयर मांगा गया है। कुल पदों की संख्या की मैं बात करूँ तो 361 और 990 दोनों पोस्टों पे ये जो है पद की संख्या यहाँ पे दी गई है। तो बात करें कि टाइपिंग की जो टेस्ट जिनका लगने वाला है और टाइपिंग जो क्लर्क की यहाँ पे जो मिलने वाली है उनकी कुल टोटल वैकेंसी की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको लगभग 1300 पद यहाँ पे जो है मेंशन किए गए हैं। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं और बात करते हैं ग्रेजुएशन लेवल की। तो ग्रेजुएशन लेवल में जो टाइपिंग है वो है आपकी जूनियर अकाउंटेंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट और जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट। ठीक है, और इनकी जो पदों की संख्या और सैलरी की बात करूँ तो 29,200 रुपये और पदों की संख्या जो है आपकी 3,144 है आपकी जूनियर अकाउंटेंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट की। और 1507 पद जो हैं वो 732 जो पद हैं वो आपके सीनियर कम टाइपिस्ट के यहाँ पे दिए गए हैं। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं और बात करते हैं जूनियर अकाउंटेंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट में जो लड़कियां हैं उनके लिए सबसे बढ़िया पोस्ट है, क्योंकि ये डीआरएम जो ऑफिस होता है आपका, डीआरएम जो होता है मंडल रेलवे प्रबंधक कार्यालय, वहाँ पे आपको इसकी पोस्टिंग दी जाएगी। तो ये लड़कियों के लिए सबसे बेस्ट पोस्ट है। आगे हम बात करें स्टेशन मास्टर की सैलरी की, तो ये किसी कैंडिडेट की जो है जो ऑलरेडी सिलेक्टेड है उनकी ये सैलरी स्लिप है और यहाँ पे कुछ डिटेल्स उनकी दी गई हैं जो कि हिडन की गई हैं। ठीक है, प्राइवेसी के लेकर के। तो जो स्टेशन मास्टर की सैलरी होती है वो होती है आफ्टर डिडक्शन के बाद 52,900 रुपये। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं और बात करते हैं लेवल 5 की जो सैलरी स्लिप है। लेवल 5 में आपको बता देता हूँ कि देखिए, यहाँ पे जो लिखे गए हैं लेवल्स आपके, यहाँ पे लेवल एज 7 जो यहाँ पे 7 लेवल लगा हुआ है, वैसे ही 5 लेवल की अगर मैं बात करूँ, 5 लेवल की सैलरी की मैं बात करूँ तो 47,705 रुपये आफ्टर डिडक्शन के बाद आपको यहाँ पे मिलने वाली है। आगे हम बात करें लेवल 3 की सैलरी की, तो लेवल 3 के लिए 43,375 रुपये आफ्टर डिडक्शन के बाद सैलरी आपको मिलने वाली है। आगे हम बात करें लेवल 2 की सैलरी, तो 34,075 रुपये आपको आफ्टर डिडक्शन के बाद सैलरी मिलने वाली है। तो ये थे कुछ इम्पोर्टेंट अपडेट्स आपके लिए और उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही में वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी पता चले कि एनटीपीसी में जॉब लगने के बाद आपको क्या सैलरी मिलने वाली है और कहाँ आपकी ज्वाइनिंग होने वाली है। ठीक है, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मैं संजय आप सभी से लेता हूँ विदा। थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद।